Hi, hello, namaskar, and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये जो बच्चा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये राउंड अबाउट 10 महीने पुरानी बच्चे की वीडियो है और ये बच्चा मेरे ख़ास दोस्त आप भाई समझे, उन्होंने मुझे भेजा था। बच्चा आने के बाद इस हालत में था कि उसके ज़िंदगी और मौत का भी भरोसा नहीं था। इतना हड्डी आप ख़ुद देख सकते हैं। कुछ बातों के अंदर आपको पेपर वर्क और मशीन, वेट मशीन की भी ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ वीडियो ही काफ़ी रहती है अपनी ज़बान से बोलने के लिए। तो आप बच्चे को देख सकते हैं कि उसकी हड्डियां और फसलियां दिख रही थी। ये था कोटा 10 महीने पहले। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक कुरान की आयत पढ़ के सुनाता हूँ, जिसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, इंडीड द पेशेंट विल बी गिवन देयर रिवॉर्ड्स विदाउट अकाउंट, जिसका मतलब है कि बेशक परवरदिगार सब्र करने वाले को बेहिसाब नेमतों से नवाजता है। मैं किसी और के बारे में नहीं बोलूँगा, मैं सिर्फ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बताता हूँ कि जब मुझे पहली बार कोटा मिला, सबसे पहले मैंने परवरदिगार का शुक्र किया। बेशक विदाउट डाउट एक अच्छी ज़ात और अच्छे ब्लड लाइन का कोटा मर्सिडीज़ से कम नहीं है। और जब मुझे पहला कोटा परवरदिगार ने दिया, मैंने सबसे पहले परवरदिगार का शुक्र किया। और मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया हूँ कि अगर आप कोई बकरे का बच्चा लाते हैं 6 महीने के आसपास का, वो 1 साल के अंदर अंदर अपने कंप्लीट रुबाब और शबाब में आता है। लेकिन अगर आप कोटे के अंदर वो एक्सपेक्ट करें तो वो पॉसिबल नहीं होता। अगर आप बच्चा जो 6 महीने के आसपास का कोटे का बच्चा आप लाते हैं तो उसके लिए आपको सब्र होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कोटे का बच्चा बढ़ने के लिए, अपने रुबाब और शबाब में आने के लिए कम से कम 2 से 2.5 साल लेता है। तो विदाउट डाउट मैं एक बात तो बोल सकता हूँ कि कोटा बकरा बेशक मर्सिडीज़ है, साथ ही साथ वो आपको परवरदिगार की 2 इबादतों की लज्जत देता है। पहला जब आप शुक्र करते हैं और दूसरा जब आप सब्र करते हैं, क्योंकि बेशक सब्र और शुक्र परवरदिगार को सबसे ज़्यादा इबादतों में पसंद है। शुक्र अल्हम्दुलिल्ला 10 महीने पहले बच्चा कैसा था वो आपने देखे। अब आप देखिए 10 महीने के बाद बच्चा कैसा बना। अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लाह, वल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। एट लास्ट मैं आप सबसे सिर्फ ये बोलना चाहूँगा कि अगर आपके पास असल नस्ल का बकरा है तो सबसे पहले शुक्र करें और मेहनत करें सब्र के साथ। डेफिनेटली बच्चा वक्त के साथ ऐसा बनेगा कि बच्चा ख़ुद अपने मुंह से बोलेगा कि मैं क्या चीज़ हूँ, इंशाअल्लाह।